Now today we discuss about the motion on a circular road. There are so many examples. Basically this concept based on centripetal force or application of centripetal force and centrifugal force. As you know that about the centripetal force, the required force so that the body can move on a circular path, known as centripetal force. It is always acting toward the center. That is mv square over r. Centrifugal होता है. Centrifugal force same as centripetal force in magnitude. That means again formula will be mv square over r. But direction away from the center. Centripetal toward the center and centrifugal away from the center. Clear? तो उसी concept पे कुछ एक derivation सब लोग लेके चलते हैं और इस video में हम लोग discuss करेंगे rounding a level curve road and bending of cyclist. अच्छे topic है. तो एक-एक करके discuss करते हैं और साथ में कुछ numericals भी लेके चलेंगे हम लोग. तो first rounding a level curve road. इस तरह का केस लेके चल रहे हैं हम. The level circular turn. Now, on vehicle moves on a level circular turn. तो आपने देखा होगा जब circular turn ले रहे होते हैं अगर स्पीड ज्यादा है तो गाड़ी स्लिप होकर बाहर निकलती है. क्यों? ड्यू टू सेंट्रीफ्यूगल फोर्स. इट मूव्स आउटसाइड द ट्रैक. कभी ऐसा नहीं होगा नीचे इधर गिर रही. अगर यू टर्न है और आप बहुत स्पीड से ला रहे हो इधर चले जाओगे अगर ये टर्न आ गया तो. द रीजन ड्यू टू सेंट्रीफ्यूगल फोर्स यानी बाहर की तरफ एक फोर्स लग रहा होता. तो इधर फ्रिक्शन लगेगा इन टायर्स और ये प्रोवाइड करेंगे फ्रिक्शन फोर्स दैट इज एफ. नाउ वेट एक्टिंग डाउनवर्ड एंड द नॉर्मल रिएक्शन. और आपको पता है एफ इक्वल्स टू म्यू आर होता है. एफ इक्वल्स टू म्यू एम जी. And this frictional force acting toward the center. This frictional force acting toward the center. So it is responsible to provide required centripetal force. It means centripetal force provided by frictional force. Okay? So mv square over r, that is the centripetal force, and it is provided by frictional force, or v equals to under root of the m sin cancel over. So v equals to under root mu r. Up to that velocity. Body can take circular turn safely. इतने पर गाड़ी safely turn कर जाएगी. Up to that velocity. So v equals to under root mu r. Clear? ये formula बनता है. चलो इसके ऊपर एक numerical लेके चलते हैं. A bend in a level road has a radius of 80 meters. Find the maximum speed which a car turning this bend may have without skidding. If the coefficient of friction between the car
टायर्स एंड द रोड इज 0.25. क्वेश्चन दोबारा सुने. अ बेंड इन अ लेवल रोड हैज अ रेडियस ऑफ 80 मीटर. आर इज गिवन. इट्स 80 मीटर. फाइंड द मैक्सिमम स्पीड व्हिच अ कार टर्निंग दिस बेंड मे हैव विदाउट स्किडिंग इफ द कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन इज 0.25. हमें वी निकालना है. वी दिया हुआ है 0.25. इट इज गिवन. ठीक, तो फॉर्मूला आपको पता है. सो वी इक्वल्स टू अंडर रूट म्यू आर जी. म्यू 2.5 गिवन है, आर 80 गिवन है, और स्मॉल जी यू नो दैट इट इज 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर. जब ये सारी वैल्यू पुट कर देंगे तो फिर आपको आंसर मिलेगा 40 मीटर पर सेकंड. 40 मीटर पर सेकंड इज द मैक्सिमम स्पीड विच विद बॉडी कैन टेक सर्कुलर टर्न विदाउट स्किडिंग. इससे ये क्वेश्चन सॉल्व होगा. समझ गए. नाउ अब लेके चले हम बेंडिंग ऑफ साइक्लिस्ट. बेंडिंग ऑफ साइक्लिस्ट जानो क्या है. एक प्रैक्टिकल एप्लीकेशन थी बेंडिंग ऑफ साइक्लिस्ट. मतलब जब भी टर्न आता सर्कुलर साइक्लिस्ट टर्न बाय सम एंगल बेंड सम बाय एंगल ऑल इट द वेरी स्मॉल एंगल लेकिन कुछ मुड़ जाता है. जैसे ये मोड़ रहा है ये ऐसे होता है, इधर मोड़ रहा है तो यूं होता है, ऐसे भी यूं मोड़ तो गिर जाता है. तो वही टॉपिक लेके चल रहे हैं हम लोग बेंडिंग ऑफ साइक्लिस्ट कि क्यों बेंड करता है, इसका रीजन क्या है और बेंड करने से क्या फायदे होंगे और क्या क्या फोर्स लगेंगे वो डिस्कस कर. Weight acting downward, the normal reaction, or R like successful. Or ये angle theta चल रहा है, this also theta. So here normal reaction resolve into two components. और आपको पता है जिसके साथ angle बनता है तो हमेशा cos component आता है. So it is R cos theta. And here it is. From the diagram, it is clear when balanced by normal reaction, that means R cos theta, it's a component. That means R cos theta equals to mg. The weight of the cyclist ka wo kaun balance kar rahe? Normal रिएक्शन का कंपोनेंट हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट दैट इज आर कॉस थीटा. सो एमजी कॉस टू आर कॉस थीटा एंड दिस फोर्स आर साइन थीटा एक्टिंग टुवर्ड द सेंटर ऑफ द कर्व रोड व्हिच इज रेस्पॉन्सिबल टू प्रोवाइड रिक्वायर्ड सेंटीपेटल फोर्स. सो आर साइन थीटा गोस टू एंड दिस करो बोला ये बेनिफिट हो गया मुड़ने से बेंड करने से कि एक पार्ट ने आपके वेट को बैलेंस कर दिया, सेकंड पार्ट प्रोवाइड रिक्वायर्ड सेंटीपेटल फोर्स. नाउ डिवाइड कर देते हैं इसको. आर साइन थीटा इक्वल्स टू एम वी स्क्वायर ओवर आर कॉस थीटा इक्वल्स टू mg. So it is 10 theta v square over r. Or theta equals to 10 was v square over r.
ये फॉर्मूला बन गया, दोनों डिवाइड कर दिया, तो टेन थीटा मिलेगा 20 करोड़ ओवर एनर्जी, और कितना एंगल से बेंड होना चाहिए वो हम यहां से निकाल पाएंगे, थीटा गोज टू 10 वर्स 20 करोड़ ओवर आर्च, क्लियर। तो इसके ऊपर भी एक मेथड देखते हैं, ना तो a cyclist speeding at 18 km per hour on a level road takes a sharp circular turn of radius 3 meter without reducing the speed. The coefficient of static friction between the tires and the road is 0.1. Will the cyclist slip while taking the turn? Chakshin, by agarne speed se ja raha hai, to aapko ye calculate karna hai ki cyclist slip ho jayegi, slip ho jayega, ya safely turn le jayega. To dono kaise karenge isko? Kya kya given hai pehle ye dekho. Cyclist speeding at 18 km per hour. My good speed is 18 km per hour. So, V is given. Is the 18 km per hour? On a level road, takes a sharp circular turn of radius 3 meters. R is given, 3 meters. Without reducing the speed, उसी speed से turn ले रहा होगा. But coefficient of static friction between the tires and the road is 0.1. Mu is 0.1. Will the cyclist slip while taking the turn? Okay. तो V goes to 18 km per hour दिया हुआ है, R दिया है mu. फॉर्मूला को यहां भी यूज करेंगे, ये बात, अगर फ्रिक्शन फोर्स बड़ा है तो बंदा टर्न ले जाए, तो इस कॉन्सेप्ट पे स्पीड निकाल के देखते हैं, अगर वो चल 18 किलोमीटर पर आवर मींस 5 मीटर पर सेकंड होगा, ठीक। यहां से अगर आप देखें तो ये फॉर्मूला इससे पहले वाले डेरिवेशन बनाया था वो लग जाएगा अंडर रूट म्यू आर। तो यहां से भी स्पीड कैलकुलेट करनी होगी, 0.1 रेडियस 3 मीटर है और जी 9.6। इसको सॉल्व करने पर जो वेलोसिटी आ रही है और वो बन रही है, कैलकुलेट करेंगे अगर यहां से नियर अबाउट रूट, नियर अबाउट रूट ये सेफ स्पीड है, इधर सेफ स्पीड। अगर बंदा इतने से टर्न लेगा, इस स्पीड से टर्न लेता तो स्लिप नहीं होगा, लेकिन कितने से ले रहा है 5 मीटर पर सेकंड से, इसको चाहे वी डैश कर दो, सो वी डैश ग्रेटर देन वी, वी डैश ग्रेटर देन वी, जिस स्पीड से बंदा टर्न ले रहा है वो कहीं ज्यादा है रिक्वायर्ड स्पीड से, जो वहां पे रिक्वायरमेंट थी, टू मीटर पर सेकंड से भी कम आ रहा है, बंदर जा रहा है 5 मीटर पर सेकंड से, एक सेकंड में 5 मीटर, तो बंदा स्लिप हो जाएगा, ये कांट टेक सर्कुलर टर्न सेफली बाय दिस स्पीड, इज इट क्लियर। तो इस तरह ये क्वेश्चन सॉल्व होगा, तो इसलिए आपने देखा होगा जब स्पीड ज्यादा हो कई बार साइकिल वाला बंदा गिर जाता है,
गिरने के दो रीजन हो सकते हैं, तो उसने प्रॉपर एंगल नहीं बनाया होगा, झुका नहीं होगा, दूसरा ये हो सकता है उस टर्न पर स्पीड ज्यादा थी। तो ये मैं गली मोहल्ले में देखता हूँ बच्चे साइकिलिंग कर रहे होते हैं बहुत तेज, तो इस गाड़ी में झुक जाते हैं, उस गाड़ी में झुक जाते हैं, क्या स्पीड ज्यादा है और टर्न लेना चाहते हैं तो स्किड करके टकरा जाते हैं। समझ गए? तो हमने दो टॉपिक डिस्कस किए इसमें, एक तो राउंडिंग ऑन अ लेवल सिंपल रोड एंड द सेकंड वन इज द बेंडिंग ऑफ साइकिलिस्ट। तो हमने देखा राउंडिंग ऑफ रोड में, राउंडिंग ऑन अ कर्व रोड, लेवल कर्व रोड, आप अगर बहुत स्पीड से आ रहे तो उतनी स्पीड से आप टर्न नहीं ले सकते। और इसलिए आपने देखा होगा जगह जगह पर लिखा रहता है स्पीड लिमिट, उसका रीजन यही, अगर इस लिमिट से आप चलेंगे तो व्हीकल आपका सेफली चलता रहेगा, इसलिए डायरेक्शंस लिखी हुई हुआ। लेकिन तुमने देखा होगा आजकल जो हाईवे पर कहीं हम यूं इस तरह चलते हैं, स्पीड 120 तक लिखा होता है, मिनिमम स्पीड 120, तो एक तो काफी चौड़े होते हैं, दूसरा जो जहां भी टर्न आता है और थोड़ा सा आउटर पार्ट उठा हुआ होता है रोड का जो, और वो बनता जाके बेंडिंग, बैंकिंग ऑफ रोड्स, बैंकिंग ऑफ रोड्स, और बैंकिंग ऑफ रोड्स हम लोग लेके चलेंगे अगले लेक्चर। ओके okay?